बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हजरत ईसी की अबलीस से मुलाकात का वाक़ वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें वाकया कुछ इस तरह से है कि हजरत ईसीम की मुलाकात अब्लीस से हुई वो चार गधों को हाँक रहा था इन गधों पर सामान लदा हुआ था हजरत ईसा अलैहि इस्लाम ने अबलीस से इन गधों के हाकने और सामान के बारे में पूछा अबलीस ने जवाब में कहा कि तिजारत का सामान इन गधों पर लदा हुआ है और खरीदने वालों की तलाश कर रहा हूँ हजरत ईसा अलैहि इस्लाम ने इसकी बात सुनकर पूछा पहले गधे पर क्या सामान है अबलीस ने कहा जुल्म हजरत ईसा इस्लाम ने पूछा इसको कौन खरीदेगा अबलीस ने कहा अच्छा दूसरे गधे के बारे में पूछा कि इस पर क्या लगा हुआ है अबलीस ने कहा हसन हजरत ईसी इस्लाम ने पूछा कौन खरीदेगा शैतान कहने लगा उल्मा हजरत ईसी इस्लाम ने पूछा तीसरे गधे पर क्या लाद रखा है शैतान अबलीस कहने लगा ख़ियात हजरत ईसा इस्लाम ने फरमाया वो कौन खरीदेगा शैतान ने कहा कि तजारत पर चौथे गधे के बारे में पूछा इस पर क्या लाद रखा है अबलीस ने कहा मकरो फ्रे हजरत ईसा इस्लाम ने पूछा इसे कौन खरीदेगा शैतान ने कहा औरत ये है आज की हमारी वीडियो हमारा चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह